मेरा नाम ममता शर्मा है। मैं कानोता से आई हूँ। मेरे को गर्दन में पेन था और मेरे को यहाँ डॉक्टर साहब के यहाँ पर आने से मेरे को बहुत रिलीफ मिला है। इस तरह कहाँ दर्द आ रहा है आपको? मेरे एक तो यहाँ पे होता है दर्द, एक यहाँ पे होता है। ऐसे हाथ घुमाती हूँ ना तब भी दर्द। हाथ पीछे जा रहा तो यहीं जगह दर्द आ रहा है। ओके। सांस लेने में कोई दर्द? सांस लेने में भी दर्द होता है यहीं पे। ऐसे सीधी लेटती हूँ ना तब भी दर्द। हाथ ऊपर उठाइए। ऊपर तो उठता है, पीछे जाने में दर्द आ रहा है। कोई झटका या चोट लगी थी? नहीं। कभी कुछ नहीं हुआ। कितने टाइम से ये दर्द आपको? 15 दिन से। ठीक है, एक बार एक अलाइनमेंट करते हैं अपने इसका शोल्डर का। और कई बार क्या होता है यहाँ का खींच के सर गर्दन में भी होता है। जो चेस्ट में यहाँ जो दर्द जा रहा है वो सांस लेने पे ज्यादा हो रहा है या फिर कोई खांसने छींकने पे ज्यादा हो रहा है? खांसने पे भी होता है, छींकने पे भी होता है। और जैसे लेटती हूँ ना ऐसे लेटते खींचता है जब स्ट्रक्चर को। आइए इस पे आइए। इस तरफ दर्द जा रहा है ना? सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, छोड़ेंगे, फ्री करेंगे, छोड़ेंगे, रिलैक्स, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। पास लाएंगे दोनों पैर, पास लाएंगे, बाहर खोलेंगे दोनों पैर को, बाहर खोलेंगे, खोलेंगे और खोलेंगे, खोलेंगे, हाथ दोनों पीछे करेंगे, ये वाला पीछे करेंगे, ये करेंगे, सांस लेंगे, सांस लेंगे, थोड़ा सा नीचे आएंगे, नीचे खिसकेंगे, खोलेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ये तो बस। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, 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 सांस लेंगे, छोड़ेंगे। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, इस तरह। सांस लेंगे, छोड़ेंगे,
छोड़ेंगे, ढीला छोड़ेंगे बिल्कुल, शरीर वापस, हाथ ऊपर करेंगे, ये वाला ढीला छोड़ देंगे, बस हाथ दोनों नॉर्मल छोड़ दीजिए, सांस लेंगे स्लो, बस देंगे, सांस लेंगे, वॉक करिए। मेरा नाम ममता शर्मा है। मैं कानोता से आई हूँ। मेरे को गर्दन में पेन था और मेरे को यहाँ डॉक्टर साहब के यहाँ पर आने से मेरे को बहुत रिलीफ मिला है।